अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम बनाएंगे पेठे का हलवा या कद्दू का हलवा। बड़ा वाला गोल वाला जो कद्दू होता है उसका हलवा बना रहे हैं। ये थोड़ा काटने में सख्त होता है। ये इसके अंदर के सीड हैं। सीड जो हैं वो बहुत फ़ायदेमंद होते हैं। इनको सुखाकर छीलकर बाद में यूज़ किया जा सकता है किसी भी बेनिफिट के तौर पे। आप किसी भी चीज़ में इसको इस्तेमाल कर सकते हैं और खाली भी खाए जा सकते हैं। इसके बाद इन कद्दू को आपने कट कर लेना है छोटे पीसेस में, और कट करने के बाद इसको कढ़ाई में डालकर और 1 गिलास पानी के साथ इनको गला लेना है। ये गलने में बहुत जल्दी गल जाते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लगाते। ये बड़े सॉफ्ट होते हैं। इनमें हल्की सी मिठास होती है और मिठास की वजह से ही इनको हलवे के लिए यूज़ किया जाता है, हलवे के तौर पे यूज़ किया जाता है। और ये बहुत मज़े का, बहुत टेस्टी और यमी हलवा बनता है और बहुत ही सिंपल है, बहुत जल्दी बनने वाला हलवा है। आपने इनको गला लेना है और गलाने के बाद इनको मैं आपको 2 तरीके से बताऊंगी कि 2 तरीके से इनका हलवा बनता है। कुछ लोग जो है ख़ालिस कद्दू का हलवा पसंद नहीं करते, तो वो उसको 2 चम्मच सूजी भून के एंड पे डाल देना है और उसको भी इसमें ऐड कर देना है। और कुछ लोग जो है इसमें सूजी की एडिशन को नहीं पसंद करते, तो आपने सिंपली इसको बना लेना है। तो इसको आपने ना मैश कर लेना है। कद्दू को जब गल जाए पानी इसका सुखा लेना है। मैश करने के बाद इसमें शुगर जितनी आप समझते हो कि मिठास आपको चाहिए, तकरीबन 1 से 1.5 कप चली जाती है, इतनी ही आपने डाल देनी। ये मैंने आधा कद्दू लिया था, पूरा कद्दू नहीं लिया था। तो इसको तकरीबन 1 प्याली से 1.5 प्याली इसमें मैंने चीनी डाली है। टेस्ट के मुताबिक आप इसको कम या ज़्यादा कर सकते हैं। कुछ लोग ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं तो वो थोड़ा ज़्यादा ऐड कर लें, कुछ लोग कम मीठा पसंद करते हैं तो वो इसमें कमी बेशी की जा सकती है, इसमें कोई मसला नहीं है। और इसको अच्छी तरह फिर आपने भून लेना है। जब आप चीनी डालते हो तो चीनी अपना पानी छोड़ेगी और उस पानी को आपने खुश्क करना है और इसमें घी डाल लेना है। अच्छा, मैं आपको एक बात बताऊं कि हलवे जो होते हैं उनमें घी डलता है, या आप देसी घी डाल सकते हैं या आप कोई और घी डाल सकते हैं, बट घी से इसका टेस्ट ज़्यादा अच्छा आता है हलवे का। तो आपने इसको अच्छा सा फ्राई करना है। फ्राई करने के बाद इसमें आप छोटी इलायची के दाने डाल सकते हो खोलकर, उससे इसकी एक अच्छी सी खुशबू आना शुरू हो जाएगी। और इसको अच्छी तरह भून के इसको आप प्लेटर में किसी में भी निकाल के एज़ इट इज़ भी यूज़ कर सकते हो, मैंने आपको बताया। और इसको सूजी के साथ भी यूज़ किया जा सकता है।